अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अच्छा, ये आज हमने इन सबको दाना पानी डाल दिया हुआ है। इन सब ने दाना पानी ले लिया हुआ है। और ये जो हमारी मुर्गी है जो अंडों पे बैठी हुई है, ये बाहर आई हुई है। इसको भी हमने दाना भी डाल दिया, पानी भी डाल दिया। अच्छा, ये आप सारे रिव्यू लें। अच्छा, एक मैं अब आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। अच्छा, ये हमारा एक शेड था, एक रूम था, इसमें हमने कंप्लीट एक शेड बनाया हुआ था। और अभी इसकी हालत ज़रा सेट रिव्यू होने वाला है। अच्छा, ये देखें, हमारे ये इधर भी कुछ केज लगे हुए हैं जो अभी इस्तेमाल में नहीं है। इंशाल्लाह इसको भी इस्तेमाल में लाएंगे। ये हमारा ओरियो है और ये हमारी जो है लिया है, ये इधर ही रहते हैं। और अच्छा, अब मैं आपको दिखाता ये हूँ कि ये हमारी देखें, ये कैट है। ये इसने माशाल्लाह से 4 बच्चे दिए हुए हैं। ये 3 साल से है, ये इसकी 3rd जनरेशन है जो इसने बेबी दी है। तो ये पहले कहीं इसने जो है पहले हमारे रूम के अंदर लेगी थी, फिर ये नीचे लेके गई है और अब ये इस रूम में ले आई है। अब इस रूम में लाने का मकसद इसका क्या है हमें नहीं इल्म, लेकिन एक हमारे लिए बड़ी डेंजरस चीज़ बन गई हुई है। क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे हमारी मुर्गी ने ये देखें अंडे दिए हुए हैं, ये उसके अंडे हैं और इसके बस अनकरीब बच्चे निकलने वाले हैं। अब ये इधर मुर्गी के बच्चे निकलेंगे और इधर बिल्ली ने अपने बच्चे ले आई है। अब मुझे अब डर ये है कि ये जो है जब बच्चे निकलेंगे तो ये बिल्ली इनके बच्चों पे अटैक ना कर दे। और वैसे तो मुर्गी माँ के ऊपर तो बिल्ली नहीं अटैक करती, इकट्ठे ही रहते हैं। लेकिन ये है कि अब बच्चे निकलेंगे तो फिर डेंजर जोन हो जाएगा। तो हम करेंगे क्या कि अब ये तो दरवाज़ा बंद हो जाएगा, इधर हम जाली लगा देंगे। एक ये दरवाज़ा भी बंद हो जाता है, ये एक पे हम जाली लगा देंगे। इससे ये है कि ये सेफ़ रहेगी, ठीक है। और ये गर्मियों से बचने के लिए हमारा हमने एक इनका वो बनाया है। और ये इस बिल्ली के लिए सेटअप बना दिया अभी वक्ती तौर पे कि बिल्ली को मसला ना हो। तो इस रूम के अंदर हमने कबूतर और तोते का एक सेटअप बनाया हुआ था। ओए होए, ये तो हम दिखाने ही भूल गए। एक जंगली बच्चा पीछे दोनों आके बैठ गया था और ये तो चारा फोत हो गया, मर गया, बीमार था ये देखिए, ये हमारे। और ये दोनों दोस्त बन गए हैं, ये दोनों दोस्त हैं और ये अरसे दराज से एक दूसरे के साथ ही रह रहे हैं। अब मैं आपको बाहर लेके जाता हूँ। अब ये देखें, ये इन चूज़ों ने भी कुछ खा पी लिया हुआ है। और ये मुर्गी है, गुस्से में है क्योंकि अब वो देख रही है मुन्ने के साथ एक और मुर्गी है, तो गुस्से में आई हुई है फुल। और ये हमारा एक नया ये पेयर है। और ये देखें, ये इनका भी इंशाल्लाह कल संडे है, कल इनके लिए एक एक फ़ीमेल लेके आएंगे। और ये हमारा ये गुस्से वाला, ये मारता भी है, ये बहुत गुस्से में हमें मारता है। और बटेर, जी बटेर का और पीप पीप का आपस में बहुत मुकाबला होता है। मैं भी आपको करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये पीप पीप को छोड़ दिया हमने, वो दोनों एक दूसरे के साथ जो है ना खेलते हैं। वो देखो, ये देखिए, ये बेचारा बटेर बड़े, इसके लिए भी एक फ़ीमेल लानी पड़ेगी कि ये जो है ना इसके साथ कोई इसका दोस्त नहीं है। तो ये जो है ना ये ओ, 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 मुझे मार रही, ओए नहीं नहीं नहीं, पीप पीप, इतनी ज़ोर से नहीं काटना, पीप पीप, उफ बड़ी ज़ोर से पीप पीप काट रही है मुझे। पीप पीप, चलो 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 जी, इसको छोड़ते हैं यहाँ पे, खुश हो जाएगा। ओए ओए ओए, नहीं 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 नहीं। लो जी, बटेर को भी थोड़ी देर के लिए आज़ाद किया है। अच्छा, वो जो बिल्ली से बचाव के लिए जो है हमने ये जाली, ये हमारी जाली है, ये हम ऐसे इसको हम यहाँ पे ऐसे
अटैच कर देंगे, ये यहाँ पे बंद हो जाएगा, ये यहाँ पे बंद हो जाएगा। इस तरह ये होगा कि जो इसके मुर्गी के अंडे हैं वो इस बिल्ली के अटैक से बच जाएंगे। मानो ये बड़ी पालतू हमारी बिल्ली है, हमें जो है ना कुछ भी नहीं कहती। 3 बच्चे हैं इसके। अब तो माशाल्लाह माँ इनको फीडिंग करा रही है। ओ अच्छा, चलो, ये लो, चलो। ओए तुम किधर चले गए हो? तुम तो आओ। चलो, मानो के लिए भी इसको हम डेली दूध भी पिलाते हैं और इसको बाहर से ला के गोश्त वगैरह भी खिलाते हैं। अच्छा चले, इसी तरह हम इंशाल्लाह अपने व्यूवर को अच्छी वीडियो बना के शेयर किया करेंगे। आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू, शुक्रिया।